म्हणजे आता पहिलं एम एम आर च हिंदी मध्ये पण बोलावं लागेल मराठी प्रश्न असा आहे सर की टोल फ्री नंबर जो जारी केलेला आहे त्याच्यावर तक्रार केल्यानंतर किती वेळ निवारण त्या व्यक्तीचं नाही नाही झालं तर काय पुढे हो ते परिवहन मंत्री आहेत मुंबई महानगर क्षेत्र में यानी एमएमआर क्षेत्र में ऑटो रिक्षा टॅक्सी ओला व उबेर इसके जैसी जो भी वाहन है जिसके प्रवासी संख्या दिन दिन बढते जा रहे हैं इस, उसके ऊपर उनको कानूनी कार्रवाई की जाएगी उनको नोटिस भेजा जाएगा और साथ ही में अगर वो और गलत तरीके से अगर काम करता रहेगा तो उनको ब्लैक लिस्ट में डाला जाएगा और भी अगर दंडात्मक बड़ी अगर पेनल्टी करनी है तो उनका जो परमिशन रहता है वो परमिशन कैंसिल किया जाएगा तो इसी तरह से हम एमएमआर क्षेत्र में ये सेवा चालू कर रहे हैं भविष्य में ये सेवा हम महाराष्ट्र में चालू करने के विचाराधीन में हमारा डिपार्टमेंट है मैं फिर एक बार ये टोल फ्री कमांड जो है वन एट डबल जीरो टू टू जीरो वन वन जीरो पे आप कुछ भी कम्प्लेन्ट आपकी होगी तो आप कंप्लेट दीजिए आपके समस्या का निराकरण निश्चित रूप से किया जाए में में जो हम फ्री स्टाइल मारामारी देख रहे हैं क्या ये स्लम है क्या ये सड़क पर वो हम देख रहे हैं के माध्यम से आ, उनकी एक दूसरे के ऊपर मारापीटी हो गई भविष्य में और भी कुछ हो सकता है तो इनके ऊपर कड़े से कानूनी कार्य ऐसी होनी चाहिए कि भविष्य में यहाँ पे ऐसी चीजें किसी ने करनी नहीं चाहिए बगा जितेन्द्र आवाडिया गोपीचंद पडलकर अदस्य मध्य सदना मध्य आ सर्व जे अत लोकशाही चे भक्त लोकशाही ऐसी आम्ही आमच्या शालेय जीवनात आलेली आहे उद्या अखेरच्या दिवशी सुद्धा स्पष्ट करतील त्यावेळी या अधिवेशनाच्या माध्यमातून सर्वसामान्य महाराष्ट्रातील जनतेला भरपूर काही देण्याचा प्रयत्न महायुती सरकारनं केलेला मी अमरावती विभागाचा शिक्षक आमदार